तो गाइस ये है गाइस स्पीकर। तो गाइस तो ये वही स्पीकर जिससे हम लोग गाइस होम थिएटर और एम्पलीफायर में लगा के गाइस गाने सुनता है। तो गाइस तो हम इसको एम्पलीफायर और होम थिएटर गाइस और बॉक्स के अंदर गाइस लगा के गाइस तरह तरह और मज़ेदार गाइस गाने सुन सकते हैं। तो गाइस तो आपने कभी सोचा है यदि हम गाइस इसको हम मोटरसाइकिल के अंदर में जो हॉर्न आता है गाइस उसको हटा के गाइस उसके जगह में अगर ये लगा देते गाइस किस तरह से आवाज़ आएगा इसके अंदर से। तो गाइस तो चलिए हम इसको मोटरसाइकिल के जो अंदर में हॉर्न आता है गाइस उसको हटा के गाइस इसको लगाते हैं, फिर देखते गाइस आखिर किस तरह से आवाज़ आता है। तो गाइस तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी भी बटन दबा दीजिएगा। तो गाइस तो चलिए इसको हम ट्राई करते हैं उसके अंदर, फिर देखते हैं आखिर गाइस क्या होता है। तो गाइस तो ये रहा गाइस गाड़ी, देख सकते हैं गाइस ये पल्सर गाड़ी है। तो गाइस तो ये है इसके अंदर, यहाँ पे है गाइस ये हॉर्न देख सकते हैं। तो गाइस तो चलिए हम इस हॉर्न को गाइस हटाते हैं, फिर गाइस हम इस ऊपर को गाइस इसके अंदर लगाते हैं गाइस, फिर देखते हैं गाइस इसके अंदर से किस तरह से आवाज़ आता है। तो गाइस तो सबसे पहले हम इस ऊपर के अंदर गाइस वायर को गाइस हम वायरिंग कर देंगे। तो गाइस ये रहा वायर। तो गाइस तो इसको अंदर हम वायरिंग कर देते हैं कुछ इस तरह से। तो गाइस तो देख सकते हैं हमने इस वूफर के अंदर गाइस हमने तार को कनेक्ट कर दी है कुछ अच्छी तरह से, देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट। तो गाइस तो चलिए हम इसको अब हम इसके अंदर लगाते हैं गाइस इस हॉर्न को गाइस। पहले हम वायर को हटा देते हैं इसके अंदर से गाइस, फिर इसको जोड़ते हैं, फिर देखते हैं गाइस इसके अंदर से आखिर किस तरह से आवाज़ आता है। तो गाइस इसके अंदर हम वायर कर देते हैं। तो गाइस तो देख सकते हैं हमने गाइस इसके अंदर से भी वायरिंग कर दी है गाइस पूरी परफेक्टली। तो गाइस तो चलिए हम इस बटन को फिर दबाते हैं गाइस, फिर देखते हैं गाइस इस ऊपर के अंदर से गाइस किस तरह से आवाज़ आता है। तो गाइस तो देख सकते हैं गाइस ये फरफर आवाज़ आ रहा है इसके अंदर से। देख सकते हैं गाइस, वाओ देख सकते हैं गाइस इसके अंदर से किस तरह से फरफर आवाज़ आ रहा है। तो गाइस तो देख सकते हैं इसके अंदर से गाइस फरफर आवाज़ आ रहा है। वाओ इंटरेस्ट। तो गाइस तो देख सकते हैं इसके अंदर से गाइस काफ़ी फरफर आवाज़ आ रही है, देख सकते हैं। वाओ तो गाइस तो जिस तरह से इस हॉर्न के अंदर से गाइस आवाज़ आता है गाइस इसके अंदर से गाइस उस तरह से नहीं आ रहा है। तो गाइस तो ये हो गया गाइस वूफर, गाइस ये हो गया हॉर्न जिसके इसका पर्दा गाइस काफ़ी टाइट रहता है। तो गाइस इसके अंदर से गाइस उस तरह से आवाज़ नहीं आता है जिसके अंदर जैसा इसके अंदर से आता है, देख सकते हैं। तो गाइस तो आपने देखा कि गाइस इस ऊपर के अंदर से गाइस फरफर की तरह गाइस आवाज़ आ रहा था। तो गाइस तो इसके जैसा गाइस इसके अंदर से गाइस आवाज़ नहीं आ रहा था, क्योंकि गाइस इसका आवाज़ काफ़ी टंच होता है गाइस, इसके अंदर से गाइस फरफर आवाज़ आ रहा था। तो गाइस तो अगर इस वीडियो का गाइस अगर अच्छा लगा तो गाइस हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी भी बटन दबा दीजिए। तो गाइस तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नए टॉपिक और नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।